हाय दोस्तों, आज मैं आपको एक बेसिक प्रॉब्लम के बारे में बताने जा रहा हूँ जो एक गाड़ियों में हमेशा आती रहती बारिश के समय पर। हाँ, ब्रेक शू की प्रॉब्लम। जैसे अपनी गाड़ी चू चू करने लगती है, पू पू करने लगती है। वो जो आवाज़ रहती है वो जंग खाने की वजह से, ब्रेक शू का जो वायर रहता है उसमें जंग खाने की वजह से होती है। और ये ब्रेक शू वायर अपने स्पीडोमीटर के अंदर से लगा रहता है। ये जो घूमता है इसीलिए वो बताता है मीटर की अपनी स्पीड, कितनी स्पीड से अपनी गाड़ी चल रही है। तो ये ब्रेक शू का बहुत महत्व है इस गाड़ी में। तो हम ये देखेंगे कि इसको कैसे ठीक किया जाता है। इसको ठीक करने के लिए हमें कुछ नहीं करना, ओनली उस वायर में तेल डाल देना है। अगर वो जाम है तो समझ लीजिए ब्रेक शू वायर ख़राब है। अगर वो घूम रहा है, जैसे अपन आगे का पहिया घुमा रहे हैं, मैं अभी आगे का पहिया घुमा रहा हूँ तो ये घूम रहा है, तो मतलब ये ब्रेक शू ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, इस वायर में कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, जो इसका ड्रम रहता है, जैसे जो पहिए का ड्रम रहता है उसमें कोई प्रॉब्लम हो सकती है। ये चूचू पूपू की आवाज़ यहीं से आती है, इस ब्रेक शू की ही वजह से आती है कि वो जाम हो जाता है, उसमें जंग लग जाती है बारिश के कारण। तो 3-4 महीने बारिश के कारण इसमें जो जंग लग जाती है, वो जाम होने की वजह से इसमें चूचू पूपू की आवाज़ आती रहती है। तो उसमें तेल डाल देंगे तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और हाँ, अगर कोई दूसरी प्रॉब्लम रहेगी, अगर वो जैसे चल नहीं रहा, जैसे अपन पहिए घुमा रहा हो, ये वायर घूम नहीं रहा, तो समझ जाइए कि वायर में प्रॉब्लम है, इसको वायर को चेंज करना पड़ेगा। नहीं तो फिर ड्रम में प्रॉब्लम हुई, फिर भी अगर ये आवाज़ आ रही तो ड्रम में प्रॉब्लम हो सकती है। ठीक है, तो जो पहिए का जो ड्रम रहता है ना गोल को, जिसमें एलॉय व्हील कनेक्टेड रहते हैं, बीच वाला जो गोल सा, जिसमें से वायर लगा रहता है ब्रेक वाला और ब्रेक शू, उस पहिए को खोलकर उसकी जंग को अपन साफ़ कर देते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। को देखने के बाद आपको दूसरी वीडियो को देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि जो बेसिक प्रॉब्लम है वो यही है कि आप उनको मीटर से वो वायर वो निकालना है मीटर से। ठीक है ना, इस वायर को निकालना, उसमें तेल डाल के उसको फिर वहीं के वहीं वायर को लगा देना, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। कोई